Welcome back to the channel of Kim Pacific. In this video, I'm going to discuss with you the detailed explanation of the memory-based questions of the CSN NET February 2022. Since I'm going to give you the detailed explanation, so I'm actually taking 3 to 4 questions and then I'll be explaining them, and in series we are going to complete all the questions. So before we get started, if you're new to our channel, don't forget to subscribe to our channel, and if you like our video, do press the like button. Now let's get started. Now the first question is, which are rotationally inactive but vibrationally active? They've given you some examples and they are asking you which are rotationally inactive but vibrationally active. So as because I promised you detailed explanation, I'm going to explain every single thing in detail. And we all know that for a molecule to be rotationally active, it is very important that the molecule must have permanent dipole moment. To be rotationally active, the molecule must possess permanent dipole moment. नाउ ये सबको पता है, लेकिन जो हमें एक्सप्लेन करना है वो है अंडर व्हाट कंडीशन द मॉलिक्यूल बिकम्स इनएक्टिव, रोटेशनली इनएक्टिव. ओके, सो the first point is the homonuclear molecules. So the homonuclear molecules, such as for example, agar aap lete ho koi bhi homonuclear molecules like hydrogen, nitrogen, oxygen or chlorine, any kind of homonuclear molecule etc., which have no permanent dipole moment, they don't have any permanent dipole moment, they have no permanent dipole moment. Theek hai? And they are rotationally inactive. The second is molecules having center of symmetry. This is very important. Molecules having center of symmetry. They do not possess any dipole moment. They do not possess any dipole moment. So for examples, you can take like CO2, okay, or also you can take CS2 and also this one, acetylene, right? So the molecules which have center of symmetry, they are always rotationally inactive. Now the third is, the third condition for a molecule which becomes rotationally inactive is the molecules which have overall zero dipole moment. For example, CH4. So CH4, even though you see this is, we all know that iska jo tetrahedral geometry hoti, because it is sp3 hybridization, theek hai? So in tino ka, all these three, in tino ka ek resultant dipole moment hota hai, theek hai? In tino ka resultant dipole moment is going to act upward, और इसका जो डायपोल मोमेंट इट विल एक्ट डाउनवर्ड. सो दोनों मिलकर ये नलिफाइड हो जाते हैं एंड ओवरऑल डायपोल मोमेंट हो जाता है
of that molecule becomes zero. So the overall dipole moment of the molecule becomes equal to zero, because is in tino ka jo resultant dipole, always remember this is the resultant dipole moment. So every single thing, students, I want my students to have clear explanation of every single thing. Ye resultant dipole moment hota hai, ठीक है. इसका जो रिजल्टेंट डायपोल मोमेंट होता है, इसका इक्वल एंड ऑपोजिट इसका होता है, इसलिए दोनों का ओवरऑल जीरो हो जाता है. तो ये तीन कंडीशन है जिसकी वजह से कोई भी मॉलिक्यूल अंडर विच एक्चुअली फॉल्स अंडर द कैटेगरी ऑफ दिस थ्री कंडीशंस, इट बिकम्स रोटेशनली इनएक्टिव. सो हमें जो एग्जाम्पल्स दिए थे वहाँ पे नाइट्रोजन C2H2HCl एंड वाटर, फ्रॉम दैट एग्जाम्पल इट इज क्लियरली विजिबल टू अस दैट अभी तक इन चार एग्जाम्पल्स में ये जो नाइट्रोजन है एंड सी टू एसिटिलीन जो है, दिस टू आर रोटेशनली इनएक्टिव. नाउ इट इज वेरी मच क्लियर, बिकॉज ये आपका हो गया कंडीशन नंबर वन पे आ गया, ये कंडीशन नंबर वन पे आ गया ये, और ये कंडीशन नंबर टू पे आ गया, बिकॉज इट इज हैविंग सेंटर ऑफ सिमेट्री. एंड कंडीशन नंबर वन में क्या है, ये है आपका होमोन्यूक्लियर मॉलिक्यूल, सो बोथ ऑफ देम आर रोटेशनली इनएक्टिव. तो यहाँ पे हमें दो मिल गए विच आर रोटेशनली इनएक्टिव. नाउ लेट अस डिस्कस वाइब्रेशनली इनएक्टिव कब होता है. वाइब्रेशनली इनएक्टिव कब होता है, अच्छा वाइब्रेशनली एक्टिव कब होता है पहले एक बार जान लेते हैं. सो वाइब्रेशनली एक्टिव होने के लिए इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट देयर मस्ट ऑकर that there occurs a change in dipole moment during the vibration. ये हम सबको पता है. There must occur a change in dipole moment during the vibration. तो हमें सारे के सारे जो वाइब्रेशनल मोड है ये स्टडी करना है. तो उसके बाद हम अभी जो स्टडी करेंगे वो है वाइब्रेशनली इनएक्टिव कब होगा. ऑब्वियसली इफ देयर इज नो चेंज इन डायपोल मोमेंट ड्यूरिंग द वाइब्रेशन, तो वो वाइब्रेशनली आयर इनएक्टिव हो जाते हैं. उसमें कौन कौन से कैटेगरी में आते हैं, पॉइंट नंबर वन में जो कैटेगरी आएंगे वो है होमोन्यूक्लियर डायटोमिक मॉलिक्यूल्स, जो कि इनएक्टिव होते हैं क्योंकि क्योंकि देर इज नो चेंज इन डायपोल मोमेंट ड्यूरिंग द सिमेट्रिकल स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन ऑफ द होमोन्यूक्लियर डायटोमिक मॉलिक्यूल्स. तो दिस इज द होमोन्यूक्लियर डायटोमिक मॉलिक्यूल, ये इस कैटेगरी में आ जाएंगे. तो एज अ रिजल्ट ऑफ विच आपका जो नाइट्रोजन था, ऑक्सीजन था, क्लोरीन था, दे आर ऑल वाइब्रेशनली इनएक्टिव. देयर सिमेट्रिकल स्ट्रेचिंग विल रिजल्ट इन इनएक्टिव आयर मोड. नाउ नेक्स्ट इज, अगर कोई हेटरोएटॉमिक डायटोमिक मॉलिक्यूल का इवन दो इट इज हैविंग परमानेंट डायपोल मोमेंट, बट स्टिल अगर इसका heteroatomic diatomic molecule, if it is having permanent dipole moment, then during the vibration, if there is change, they become vibrationally active. So vibrationally active mein aap yahan pe include kar do heteroatomic diatomic molecules. Clear? Now, ab dekho. तो हमारे पास अभी तक जो मिला है, ठीक है, वो है क्योंकि अभी डायटोमिक होमोन्यूक्लियर जो मॉलिक्यूल है ये तो हमें क्या हो गया, ये हमारा कैंसिल हो गया क्योंकि वो वाइब्रेशनली इनएक्टिव. तो हमें क्या पूछा था, हमें पूछा था जो माइक्रोवेव और जो रोटेशनल एक्टिव है. तो रह गया आपका दिस. तो यहाँ पे आप आंसर को ख़त्म कर सकते हो, बट मुझे नहीं करना है, मुझे इसे और डिटेल में एक्सप्लेन करना है. सो इसका मैंने कहा कि जब वाइब्रेशनली
एक्टिव होने के लिए इट इज वेरी इंपॉर्टेंट vibrationally active होने के लिए it is very important that there must be some change in the dipole moment during the vibration. So ये ऐसा नहीं है कि ये इसका सारे मोड जो है वो vibrationally active है तो फिर गलत हो जाएगा, ठीक है. So basically क्या है इसका जो stretching modes है वो हम study करेंगे. The first is your symmetrical stretching. First is your symmetrical stretching. So you see, in this symmetrical stretching, you can represent it in two ways. ठीक है? So this is one way of symmetrical stretching. And this is the other. In both the case, during the symmetrical stretching, no dipole moment is there is no change in the dipole moment. Okay, so that is why both of the symmetrical stretching are IR inactive. Okay, now let us consider the other ones. Then you have the anti-symmetrical stretching. In the case of the anti-symmetrical stretching, let me show you how you can represent it. Clear? So this is how you represent the anti-symmetrical stretching. Okay, if this kind of stretching is taking place and then there will be change in the dipole moment during the vibration, and anti-symmetrical stretching of IR mode is IR active. I hope this is clear to all of you. ठीक है, इसलिए मैं कर रही हूँ बिकॉज अगर आप डिटेल में करते हो तो आप ये क्वेश्चन तो समझते ही हो. इन फ्यूचर इसके ऊपर अगर कोई क्वेश्चन आते हैं तो आप वो भी बहुत अच्छे से सॉल्व कर पाओगे. ठीक है, नॉट ओनली आई एम सॉल्विंग दिस बट आई एम ऑल्सो प्रिपेयरिंग यू फॉर द नेक्स्ट अपकमिंग एग्जाम्स एज वेल. देन यू हैव द बेंडिंग. तो बेंडिंग में क्या होता है पहले हम वो भी देख लेते हैं, हाउ इज दिस टेकिंग प्लेस. सो बेंडिंग में आप कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हो, पहले हम रिप्रेजेंटेशन देख लेते हैं. ठीक है, सो अगर ये ऐसा सिमेट्रिकली हो रहा है बेंडिंग, ठीक है, इट विल रिजल्ट इन नो चेंज इन डाइपोल मोमेंट ड्यूरिंग द It will result in no change in dipole moment during vibration. This guy, in this condition, it will turn out to be IR inactive. Clear? But agar bending jo hai, ye agar aisa hoga. Asymmetrical होगा. In this case, it will turn out to be IR active. तो हम incomplete explanation आपको नहीं देंगे, हम complete explanation देंगे so that आपको ये तो समझने में आपको फायदा हो ही. In future भी आप बाकी सारे अगर इसके इस टॉपिक के ऊपर क्वेश्चंस है आप वो भी बहुत easily solve कर पाएंगे. So answer क्या हो जाएंगे? Yes. The answer is B.
because C2H2 is rotationally inactive due to the presence of center of symmetry, due to the presence of center of symmetry, and इसका जो bending mode का एक bending mode और इसका जो unsymmetrical, asymmetrical जो stretching है वो आपका आयर एक्टिव है. तो ये हमने आप लोगों को डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया. नाउ वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द नेक्स्ट क्वेश्चन. दिस इज क्वेश्चन नंबर टू, नॉट वन, दिस इज क्वेश्चन नंबर टू. क्लियर? सो द फर्स्ट क्वेश्चन दे आर सेइंग दे हैव गिवन यू फोर ऑप्शंस, यू हैव टू सी वेदर दे करेक्ट और नॉट. नाउ द पॉइंट ग्रुप, so they're talking about a point group. Okay. Now see students, if you consider this to be the principal axis, the C2 axis. So your principal axis is your C2 axis. अगर आपको और कोई, मतलब यहाँ तक, यहाँ से भी आपको एक C2 axis देखेंगे, अगर ये through this अगर आप 180 degree rotate करते हो, you will be getting the equivalent structure. तो आपको एक भी C2 है और extra, तो आपको 2 C2 axis हो जाएंगे. And ये यहाँ पे एक जो प्लेन है विच इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, यहाँ पे आपको एक सिग्मा वी मिल जाएंगे. अगर एक भी सिग्मा वी मिल जाएंगे, आपको 2 सिग्मा वी होंगे. ठीक है? एंड ऑब्वियसली द वन विच इज एन अ प्लेन विच इज परपेंडिकुलर टू दिस प्रिंसिपल एक्सिस, यू हैव अनदर प्लेन विच एक्चुअली डिवाइड इन टू 2 इक्वल हाफ. सो देन यू हैव द सिग्मा एच एज वेल. सिंस देर आर मोर देन one number of C2 axis, this will result to the value D. The principal axis, so principal axis C2 hai, it will result to 2. It is having H, so the point group will turn out to be D2H. So the first option jo hai, they are saying the point group is D3D. This is incorrect statement. Clear? Now the next addition, they have just given you the preparation of B2H6. So फर्स्ट ऑप्शन हमारा ए कंप्लीट हो गया. नाउ द सेकेंड वन बी. ठीक है? सो ये रिएक्शन द प्रिपरेशन ऑफ दिस, सो इट इज वेरी इजी. आई एम गिविंग यू द डायरेक्ट रिएक्शन और द प्रिपरेशन ऑफ B2H6. ये आपको कोई भी बुक में आपको मिल जाएंगे. इट विल रिजल्ट इन द फॉर्मेशन ऑफ B2H6 plus okay. Now the next, so this reaction is correct. I have given you the reaction. Okay. Now the next, the reaction of B2H6 to NNA3. तो ये मुझे बहुत डिटेल में आप लोगों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करना है. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है? नाउ सी, नाउ वी आर गोइंग टू एक्सप्लेन यू ऑप्शन नंबर सी. सो बिफोर आई show you the answer, before I give you the answer, it is very important for me to explain you the structure. Theek hai? Now boron is having electronic configuration what? 2s2 2p1, and hydrogen sabko pata hai 1s1 hoga. So the electronic configuration, so aapko ye kya ho jayenge, BH3 ka kaise ho jayenge aapko?
you excited with result in this, okay, and you are having resulting in the sigma bond formation of with three hydrogens, resulting in sp3 hybridization. It is having a, and there is also presence of vacant p orbital, so this results in the formation of bh3. So ye jo bh3 ka structure maine draw kiya hai, you can represent it in this way, that this will result in the formation of bond with the boron, and this will result in the formation of the bond with the boron, resulting in the structure of B2H6. So you see, there is, so there are two types of bond. One is the terminal bond, which is two center, two electron. Yahan pe do center hai, and it consisting of two electrons, so it is very strong bond, okay, and the other is, so this results in the banana bond, because these two electron cloud density, they actually repel each other, result in the banana shift, okay. So this kind of bond jo hai, the bridged bond, they are actually labeled as three center two electron bond, and this is named as two center two electron. That is why this bond is very strong, because ek bond formation hone ke liye jitna amount of appropriate amount of electron cloud density lagta hai utna aapko BH bond mein two center two electron bond mein hai, but not in the case of three center two electron, kyunki three center two electron mein agar aap electron cloud density ki baat karte to aapko minimum 4 electron cloud density hona chahiye, lekin yahan pe 2 electron cloud density hai. So this 3 center 3 electron bond jo hai, this is very weak bond, aur iska hi cleavage hone ka chances zyada hota hai. Ye hame samajh mein aa gaya. To pure diagram mein aapko dikh raha hai, there is no presence of any unpaired electron, therefore it is diamagnetic in nature. ये भी हमें क्लियर हो गया. सो इसके बाद हम जो बारे में डिस्कस करने वाले हैं वो ये है, ध्यान से देखो. तो आपको समझ में आया, जो ब्रिज्ड बॉन्ड है वो काफी वीक होता है, एज अ रिजल्ट ऑफ विच ये ब्रिज बॉन्ड ही आपका ब्रेक होता है, ठीक है. तो अभी हम यहाँ पे जो ब्रेक होगा, ये डिपेंड करता है कि लिगैंड की नेचर के ऊपर, द अप्रोचिंग जो लिगैंड है, अप्रोचिंग जो लिगैंड है उसका नेचर के ऊपर डिपेंड करता है कि ये सिमेट्रिकल क्लीवेज होगा, ये एसिमेट्रिकल क्लीवेज, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि इस टाइप ऑफ क्वेश्चंस जो होते हैं, तो ये है, आई हैव ऑलरेडी डन टू माय स्टूडेंट्स, इट्स गिवन इन माय स्टडी मटेरियल. इस टाइप ऑफ क्वेश्चंस जब दिए जाते हैं तो ये तो आपका जो आया है दैट इज़ गुड, हम तो वो डिस्कस करेंगे. इसके प्रोबेबल और क्या क्या क्वेश्चन हो सकते हैं हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, ताकि इन फ्यूचर आपके में एग्जाम्स में भी आपको बहुत फ़ायदा हो सके, ठीक है. नाउ सी, स्टेप वन जो है, आई एम टॉकिंग अबाउट द स्टेप वन, यू हैव द इनकमिंग लिगैंड, ठीक है. ये इनकमिंग लिगैंड जो है, इट विल डेफिनेटली गोइंग टू अटैक हियर एंड दिस विल कम आउट एंड दिस विल रिजल्ट इन द फॉर्मेशन ऑफ दिस. मैं मैकेनिज्म भी दिखा रही हूँ सो दैट आपको ये समझने में, क्योंकि बहुत बार स्टूडेंट्स क्या करते हैं, हाँ ये ऐसा होता है, थियोरेटिकल पढ़ाई करते हैं और उसे साइंस बिल्कुल भी उसका समझते नहीं है, और इसलिए वो भूल भी जाते हैं. लेकिन जब आप उसका मैकेनिज्म, उसका साइंस आप समझ के पढ़ाई करोगे तो आप कभी भी नहीं भूलोगे. तो ऑब्वियसली यहाँ इस बोरॉन में, जो बोरॉन टू है, इसमें तीन हाइड्रोजन आ जाएंगे और लिगैंड तो यहाँ पर अटक कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप लोगों को समझ में आ गए, ठीक है. Now what will happen? Now see students, यहाँ पे दो टाइप हो सकता है, ठीक है. Since most of the donors, जो डोनर एटम है, so this is your donor atom, so most of them is electronegative in nature. So these donor atoms, in most of the cases, they're electronegative in nature, ठीक है. They're electronegative in nature, ठीक है.
They're electronegative in nature. As a result of which, what will happen? There will be this boron atom. It will acquire partial positive charge. Okay? It will acquire partial positive charge. Is there electronegative in nature? Now, ligand ke nature ke upar depend karta hai yahan pe cleavage kaise hoga. Very important and interesting as well. Ligand ke nature ke upar डिपेंड करेगा कि यहाँ पे क्लीवेज सिमेट्रिकल होगा या एसिमेट्रिकल होगा. ये मैं आप लोगों को अच्छे से बताती हूँ, ध्यान से देखो. सो देखो, अगर लिगैंड जो है, लिगैंड का अगर नेचर जो है, ये लिगैंड अगर इफ इट इज अ स्ट्रॉन्ग बेस, ठीक है, एंड ऑल्सो इफ there is no, it is not bulky, there is no steric grounding, if it is strong base and if there is no steric grounding, obviously being electronegative in nature, it has a strong tendency to attack the electropositive, because now to fir yahan pe ye चले जाएंगे. ठीक है, तो इसका जो एग्जाम्पल्स मैं आपको देती हूँ, इसका एग्जाम्पल्स है द वन विच अ स्ट्रॉन्ग बेस एंड देयर नॉट बल्की इन नेचर. ठीक है, इस टाइप ऑफ एग्जाम्पल्स जो है, सिंस बोरोन इज एक्वायरिंग पार्शियल पॉजिटिव चार्ज, देयरफॉर द लिगैंड इट विल प्रेफरेबली अटैक द बोरोन विच इज एक्वायरिंग द पार्शियल पॉजिटिव चार्ज विच इज बॉन्डेड टू द इनिशियल लिगैंड. एज अ रिजल्ट ऑफ इसमें पार्शियल पॉजिटिव पर एक्वायर किया है, तो इट हैज अ टेंडेंसी टू अटैक दिस बोरोन रादर देन बोरोन वन रादर देन बोरोन टू. एज अ रिजल्ट ऑफ विच इट विल रिजल्ट इन द फॉर्मेशन ऑफ अनसिमेट्रिकल क्लीवेज. ठीक है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. इस टाइप ऑफ कंडीशन में अनसिमेट्रिकल क्लीवेज है. तो मैंने कभी नहीं बोला कि देखो ये अनसिमेट्रिकल हो जाता है, आप याद रखो. अगर मैं आपको वैसे बोलूंगी, वैसे पढ़ाऊंगी, तो आप कभी भी याद नहीं रख सकते हो, क्योंकि साइंस को वेरी इंपॉर्टेंट होता है कि साइंस को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करो. ठीक है, तो अगर कोई थियोरिटिकली पढ़ा देते देखो ये ऐसा होता था ऐसा होगा, तो आप कभी भी उस चीज़ को, इसीलिए पढ़ने के बाद भी आपका रिजल्ट जल्दी से नहीं आता है. ठीक है, तो दिस इज अनसिमेट्रिकल क्लीवेज. सो अनसिमेट्रिकल क्लीवेज अगर आप देखना चाहते हो तो कैसे हो रहा है, वन मिनट. So, ये हमारा B2H6 था, डायबोरन का स्ट्रक्चर. ठीक है, अगर क्लीवेज अनसिमेट्रिकल हो रहा है, मतलब यहां पे क्लीवेज हो रहा है, तो दिस इज योर अनसिमेट्रिकल क्लीवेज. Clear? And this results in the formation of this. Now what will happen if the nature is bulky, if the nature of the ligand is bulky? So if the nature of the ligand is FL, and let me consider it as L dash, okay? If this turns out to be bulky, example le lete hai, jo example hamare exam mein aya hai, jaise NME3. इस कंडीशन में आपका क्या होगा, इस कंडीशन में आपका जो होगा वो है सिमेट्रिकल क्लीवेज होगा. क्लियर, इस कंडीशन में आपका होगा सिमेट्रिकल क्लीवेज.
आप ये कभी भी नहीं भूल पाओगे। अगर कोई ऐसा आपको थियोरेटिकली बोलेंगे इसमें ऐसा होता है उसमें ऐसा होता है, आप कितने टाइम तक उसे याद रख सकते हो? पॉसिबल नहीं है, ठीक है। लेकिन जब मैंने आप लोगों को मैकेनिज्म दिखा दिया, जब मैंने आप लोगों को सब कुछ अच्छे से एक्सप्लेन किया, तब आप कभी नहीं भूल पाओगे। तो इस टाइप ऑफ फिर इसलिए क्योंकि जब लिगेंड डैश है विच इज बल्क इन नेचर, इट इज नॉट गोइंग टू अटैक बोरॉन वन। व्हाई? क्योंकि यहाँ पे भी अगर उसमें बोरॉन वन में आप देख रहे हो कि इट इज गेटिंग बॉन्डेड टू टू लिगेंड्स, अगर लिगेंड का साइज बल्की हो जाएंगे तो बोरॉन, द साइज ऑफ बोरॉन इज वेरी स्मॉल, इट कैन नॉट एकोमोडेट सिंस द साइज ऑफ बोरॉन इज वेरी स्मॉल बिकॉज इलेक्ट्रॉन 2s2 2p1 है, मतलब प्रिंसिपल क्वांटम नंबर 2 है, मतलब काफी स्मॉल है इसका साइज, सो दैट इज वाई इट कैन नेवर एकोमोडेट द बिग बल्की लिगेंड्स अराउंड दिस। सो द लिगेंड, द नेक्स्ट लिगेंड, इफ द साइज ऑफ द लिगेंड इज एनफ बिग, इट विल प्रेफरेबली अटैक द बोरॉन 2 रादर देन बोरॉन 1, रिजल्टिंग इन द फॉर्मेशन ऑफ द एडक्ट दिस। सो Now it is clear to you, ये formation क्यों और कब कैसे होते हैं, ठीक है? और it is also like this. So if it's NME3, it will result in the formation of NME3.BH3, ठीक है? So this is the answer. So let me get back to this. Obviously it is diamagnetic. I have shown you the reaction of B2H6 with NME3, which is a bulky ligand, and bulky ligand results in symmetrical cleavage. And it results in the formation of this. तो मैंने सारे के सारे पॉइंट बहुत अच्छे से आप लोगों को एक्सप्लेन किया है ताकि आप इसे बहुत अच्छे से याद रख सकते हो. ऑलवेज रिमेंबर, अगर पढ़ाएंगे हर कोई, अगर ये टॉपिक मैं पढ़ाती हूँ दूसरे भी पढ़ाएंगे, इट्स गुड, बट जब आपका एक्सप्लेनेशन कम्प्लीटली साइंटिफिकली एंड लॉजिकली होता है, सारे मैकेनिज्म आप ध्यान से समझते हो, आप इसे अच्छे से याद रख पाओगे. इट्स अबाउट यू बिकॉज यू आर द वन हु इज एग्जीक्यूटिंग एट द टाइम ऑफ एग्जाम. सो आपके प्रिपरेशन के टाइम आपका साइंस का जो एक्सप्लेनेशन है वो जितना अच्छे से होता है तभी स्टूडेंट्स उस चीज़ को उतना अच्छे से एंड कॉन्फिडेंटली समझ पाते हैं और याद रख पाते हैं और अच्छे से स्कोर कर पाते हैं. नाउ दिस इज क्वेश्चन नंबर 3. नाउ द डी ऑर्बिटल एनर्जी लेवल ऑफ TBP स्ट्रक्चर. नाउ लेट मी टेल यू समथिंग, आई ऑलरेडी मेड अ डिटेल्ड वीडियो ऑन द डी ऑर्बिटल स्प्लिटिंग पैटर्न्स ऑफ अ लॉट ऑफ ज्योमेट्रीज. आई विल गिव द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स, डू चेक दोज वीडियोज एज वेल, बिकॉज मैंने तब भी आप लोगों को कहा था कि ये आप लोगों को करना है क्योंकि आपके में एग्जाम्स में ये आने का चांसेस बहुत स्ट्रांग है. इन फ्यूचर भी ये टॉपिक के ऊपर मैंने बहुत सारे ज्योमेट्रीज दिया है, उसके ऊपर भी क्वेश्चन आना आ सकते हैं. तो आई एम गोइंग टू पुट द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स, डू चेक दोज टू वीडियोज एज वेल, इट विल बी वेरी बेनिफिशियल टू यू. सो दे आर आस्किंग द डी ऑर्बिटल एनर्जी लेवल्स ऑफ द TBP स्ट्रक्चर. नाउ सी स्टूडेंट्स, आई ऑलरेडी डिस्कस यू दैट वी नो वेरी वेल दैट देर आर 5 ऑर्बिटल्स, डी ऑर्बिटल्स, आउट ऑफ देम यू हैव dx²-y²dz² विच एक्चुअली लाई अलॉन्ग द एक्सेस एंड द रेस्ट दे लाई इन बिटवीन द एक्सेस, ठीक है. तो ये हमें सबको पता है, ठीक है. जो बहुत इम्पोर्टेंट है और जो शायद बहुत लोगों को पता नहीं है वो ये है दैट dz² जो है ये कैसे फॉर्मेशन होता है, ठीक है. ये जो dz² है ये फॉर्मेशन कैसे होता है? ऑलवेज रिमेंबर दैट dz² इज एक्चुअली द लीनियर कॉम्बिनेशन, dz² इज एक्चुअली द लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ dz²-x² एंड dz²-y². मीन्स इवन दो dz²-x² एंड dz²-y², दे डोंट हैव एनी separate individual entity, but it is assumed that a combination of these two result in the formation of dz². So here, since it is dz²-x², it means it is lying along the z-axis and x-axis, and since this is dz²-y², it is lying along the z-axis and y-axis. Iska combination hone ki wajah se aapka jo along the z-axis जो डी ऑर्बिटल है इसका इलेक्ट्रॉन क्लाउड डेंसिटी काफ़ी ज़्यादा होगा क्योंकि ये दो ऑर्बिटल को मिला के लीनियर कॉम्बिनेशन होके ये हो रहा है. एज अ रिजल्ट ऑफ विच ऑल्सो यू सी
There is electron cloud density along the x-axis and also along the y-axis. In dono ka linear combination hone ke wajah se, there is a torso of electron cloud density. There is a torso of electron cloud density in the xy plane. तो इसे इस छोटे से इलेक्ट्रॉन क्लाउड डेंसिटी को इलेक्ट्रॉन लोब को हम कभी भी इग्नोर नहीं कर सकते हैं. इसके वजह से अगर कभी भी कोई लिगैंड का अप्रोच ऑफ लिगैंड टेक्स प्लेस अलोंग द एक्स वाई प्लेन एज अ रिजल्ट ऑफ विच the energy of dz square will definitely increase. So this is very very important. Agar koi approach hota hai, this will result in the increase in the energy level of dz square. क्लियर. आई होप इट इज़ क्लियर टू यू. मैंने बहुत डिटेल में बहुत अच्छे से दो वीडियोज़ बनाया है सारे ज्योमेट्री मोस्ट ऑफ द ज्योमेट्रीज के ऊपर. प्लीज़ हैव अ लुक ओवर देयर. इट विल बी वेरी बेनिफिशियल टू यू. नाउ लेट अस कंसिडर द टीवीपी स्ट्रक्चर. तो यहाँ पे देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे आपको दिख रहा है सो दैट देर आर टू लिगेंड्स अलोंग द जेड एक्सिस. सो एज अ रिजल्ट ऑफ विच, सिंस मैंने आप लोगों को ऑलरेडी कह दी लिनियर कॉम्बिनेशन ऑफ टू ऑर्बिटल्स इज स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर एंड डी जेड स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर. सो डी जेड स्क्वायर जो है ऑर्बिटल है इसका अलोंग द जेड एक्सिस की इलेक्ट्रॉन क्लाउड डेंसिटी काफी हाई है एंड इट इज कंटेनिंग टू लिगेंड्स. सो एक ऑर्बिटल में आपका दो लिगेंड है, ठीक है. And also, एक ऑर्बिटल डी जेड स्क्वायर में आपके पास है टू लिगेंड्स. एज अ रिजल्ट ऑफ विच क्या होगा, डी जेड स्क्वायर का एनर्जी ज्यादा होगा. इसके इससे दो लिगेंड, मोर नंबर ऑफ लिगेंड इन वन ऑर्बिटल, इससे तो जेड स्क्वायर का एनर्जी ज्यादा हो ही रहा है. एट द सेम टाइम सिंस देर इज ऑल्सो अप्रोच ऑफ द अदर थ्री लिगेंड्स अलोंग द एक्स वाई प्लेन, तो हम कभी भी नहीं भूलेंगे दैट डी जेड स्क्वायर में एक एक्स वाई प्लेन में भी एक इलेक्ट्रॉन क्लाउड डेंसिटी है. इसका जो एक्स वाई प्लेन है ये मैंने अभी अभी एक्सप्लेन किया है, इस प्लेन में भी इलेक्ट्रॉन क्लाउड डेंसिटी है, प्रेजेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन क्लाउड डेंसिटी है. सो दैट इज वाई दिस डी जेड स्क्वायर ड्यू टू द अप्रोच ऑफ द लिगेंड्स इन टूवर्ड्स द एक्स वाई प्लेन, दिस जेड स्क्वायर विल ऑल्सो एक्सपीरियंस सम अमाउंट ऑफ रिपल्शन एंड हेंस फोर्थ इज एनर्जी विल इंक्रीज. एज अ रिजल्ट ऑफ विच ये दो कारण है, एक तो ज़्यादा लिगेंड है इसमें और एक जो एक्स वाई में लिगेंड का अप्रोच हो रहा है वो भी इसके ऊपर इफेक्ट डाल रहे हैं. ये दो रीजन की वजह से क्या हो रहा है, ये दो रीजन की वजह से डी जेड स्क्वायर का एनर्जी लेवल बहुत इंक्रीज हो रहा है एंड दैट इज वाई इट इज अबव द बैरी सेंटर. अबव मतलब मच मच अबव, काफ़ी ऊपर हो जाता है. और दिस इज द हाइस्ट एनर्जी. और कितना है प्लस साइन, प्लस साइन मैंने ऑलरेडी आप लोगों को एक्सप्लेन किया है. प्लस साइन में इट इज अबव द बैरी सेंटर, सो इट इज डिनोटेड बाई द प्लस साइन. सो देखो इसका एनर्जी काफ़ी इंक्रीज हो जाता है एंड इन ऑर्डर टू बैलेंस द ओवरऑल रिडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनर्जी एंड इन ऑर्डर टू बैलेंस इट एनर्जेटिकली बाकी जो ऑर्बिटल्स है उसे पेरिसेंटर से नीचे ही होना पड़ेगा, नहीं तो ये ओवरऑल रिडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनर्जी बैलेंस नहीं होगा. दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. नाउ बाकी जो हमारा तो डी जेड स्क्वायर का स्टोरी हो चुका है तो हम अभी बात करेंगे बाकी ऑर्बिटल्स के बारे में. ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, सो मैं अभी बात करूंगी डी एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर एंड डी एक्स वाई के बारे में, ठीक है. नाउ इसके बारे में अगर मैं आपको बात करना चाहती हूँ तो ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, ठीक है. सो अगर आपका ये y एक्सिस है एंड दिस इज योर x एक्सिस, सो यू मस्ट बी नोइंग दैट डी एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर इट लाइज अलोंग द x एंड y एक्सिस.
ठीक है. सो दिस इज योर डी एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर विच इज लाइंग अलोंग द एक्स एंड वाई एक्सिस. नाउ वॉट अबाउट द डी एक्स वाई? सी डी एक्स वाई इट एक्चुअली लाइज इन बिटवीन द एक्स वाई एक्सिस. ठीक है, इट एक्चुअली लाइज इन बिटवीन द एक्स वाई एक्सिस मेकिंग एन एंगल 45 डिग्री. यहां पे हमें एंगल बहुत अच्छे से समझना है. दिस इज योर वाई एक्सिस एंड दिस इज योर एक्स एक्सिस मेकिंग एन एंगल 45 विद द एक्स एक्सिस एज वेल एज द वाई एक्सिस. इट इज इन बिटवीन, एग्जैक्टली बिटवीन में. टोटल आपका एंगल होता है आपका कितना 90 डिग्री, उसका हाफ हो जाएंगे 45 डिग्री. तो यहाँ पे जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड द एंगल्स. अभी मैं आप लोगों को टीबीपी का स्ट्रक्चर दिखाती हूँ. तो टीबीपी का जो स्ट्रक्चर है उसका जो इक्वेटोरियल है वो है आपका sp2 हाइब्रिडाइज्ड और उसका जो एक्सियल बॉन्ड है वो है आपका dp हाइब्रिडाइज. sp2 हो जाएंगे तो ट्राइगोनल प्लानर हो जाएंगे. नाउ लेट मी शो यू इन डिटेल. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड बहुत ध्यान से देखो. दिस इज योर मेटल. ठीक है, सो अगर यू कंसिडर दिस टू बी द वाई एक्सिस एंड दिस टू बी द एक्स एक्सिस, व्हाट विल हैपन? सो दिस इज योर वाई एक्सिस एंड दिस इज योर एक्स एक्सिस. सो वन ऑफ द लिगेंड इज गोइंग टू अप्रोच अलोंग द वाई एक्सिस. वन ऑफ द लिगेंड इज नाउ गोइंग टू अप्रोच अलोंग द y एक्सिस. ठीक है, सो यहाँ पे आपका कौन रहता है? यहाँ पे आपका एक लोब है किसका? डी एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर के. ठीक है, एंड द अदर जो लिगेंड से बिफोर दैट लेट मी एक्सप्लेन यू द ट्राइगोनल प्लानर ज्योमेट्री. सो दिस ट्राइगोनल प्लानर ज्योमेट्री यू कैन कंसिडर दिस टू बी एन इक्विलैटरल ट्राइंगल. ठीक है, इफ यू हैव metal at the center, so what is this angle going to be? We know that the total angle jo hai, total angle of a equilateral triangle kitna hota hai? 60 degree hota hai. Agar ye total 60 degree hai, to iska half kitna ho jayenge? 30 degree ho jayenge, hai na? So each half is nothing but equal to 30 degree. Theek hai? Now total angle of a triangle kitna hota hai? 180 degree hota hai. So minus 30 plus 30 and this will turn out to be 180 minus 60. It means this angle is 120 degree. Aapka clear picture hona chahiye. It is 120 degree. I hope this is clear to you. Now what happens? Agar ye 120 degree hai, then द अदर टू जो लोब्स है, दिस लोब्स 120 डिग्री है. तो 120 डिग्री है तो ये एंगल आपका कितना बन रहा है? ये एंगल 90 डिग्री बन रहा है. तो नेक्स्ट अप्रोच ऑफ द लिगेंड कहां पे होगा? नेक्स्ट अप्रोच ऑफ द लिगेंड जो है, दिस आर द लिगेंड्स, है ना? दिस आर द लिगेंड. ये लिगेंड है आपका द वाई एक्सिस. ठीक है, अगर ये 120 डिग्री है, नेक्स्ट अप्रोच ऑफ द लिगेंड आपका कितने एंगल में होगा? यस, यू गॉट इट राइट. द नेक्स्ट एंगल इज गोइंग टू बी 30 डिग्री, क्योंकि 90 प्लस 30 डिग्री इज इक्वल टू 120 डिग्री. अब ये किसके नजदीक है? ये नजदीक हो जाएंगे डी एक्स वाई ऑर्बिटल के, क्योंकि डी एक्स वाई मैंने आप लोगों को बता दिया है. ये जो डी एक्स वाई है, इट लाइज इन बिटवीन द एक्स एंड वाई एक्सिस विद एन एंगल 45 डिग्री. एंड इट इज मेकिंग एन एंगल 45 डिग्री. इट मीन्स दैट दिस डी एक्स वाई ऑर्बिटल is very much close to the other two ligands.
So in one word, you can say that these three ligands are symmetrically approaching the two orbitals. एक जो d x square minus y square, उसमें direct approach कर रहे, direct approach में repulsion भी direct होते हैं. And बाकी जो दो ligand है, even though they are not directly approaching, but they are very much closer to the d x y orbital. That is why both the d x square minus y square and the d x y, अभी आपको clear हो गया, since they lie in what plane? They lie in the x y plane. ठीक है, both of them are experiencing repulsion equally and they energetically same, energetically equivalent. I hope this is clear to all of you. ठीक है, since dx square minus y square and dxy, they are lying in the xy plane, और तीनों जो ligand है ये equivalently और uniformly ये दो orbitals को approach कर रहे हैं, और दोनों orbital equal repulsion experience कर रहे हैं, and that is why दोनों का ही energetically same है, so they are experiencing same repulsion. So यहाँ पे तो repulsion है, तो ये आ जाएंगे आपके second position में, but at the same time always remember, मैंने already आपको explain कर दिया कि dz square जो है, इसका energetically ये इतना high हो जाते हैं, that is why to maintain or to balance the overall energy level, बाकी जो दो orbital है, even though they are experiencing repulsion, but आपको overall CFAC भी maintain करना है, so they are below the barycenter and they are energetically same. So that is why इसका value अगर मैं आपको बताती हूँ, 0.082 delta 0 minus y minus, because it is below the barycenter. So fir kya ho jayenge, it is dx square minus y square and dxy. Theek hai, I hope this is clear to all of you. And obviously there is no approach of ligand directly towards the remaining two जो है, वहाँ पे कोई approach उसके नजदीक में भी नहीं हो रहा है और उसके along भी नहीं हो रहा है, so that is why they are least in energy because they experience least repulsion. एक ligand जो orbital के जितने नजदीक होगा, वो orbital उतना ही repulsion experience करेंगे और वो orbital के energy उतना ही ज़्यादा होगा. So, अगर मैं इसका negative sign, since it is below the barycenter, इसका value हो जाता है 272. Clear? So, अगर मैं energy, आप लोगों को energy level करके देती हूँ, so dz square जो है, it is highest in energy, then आपका हो जाएंगे dx square minus y square, comma dxy, they are similar in energy. I have given you the value, and these values they have I have taken from Ohlsberg. So these are very authentic values. So yahan pe galat hone ka koi chance hi nahi hai. And the last one is dxz and dyz. Theek hai? So this is the energy level distribution and the correct answer. Now, about the point group, so point group is मैं यही भी अगर देख लेती हूँ, so obviously ये आपका कोई trigonal planner अगर along this axis आप देखते हो, this is the C3 axis, इसी मतलब 120 degree करेंगे, तो ये यहाँ पे आएंगे 1, 2, 3 ligands, they are going to interchange among themselves, it will remain the, it will, there will be no change, we'll be getting the equivalent structure only. So that is why आपका जो principal axis है, ये हो जाएंगे C3 axis. So this is, if you consider the axis to be 1, this is C3 along the y axis. ठीक है, तो अगर आपको C2 axis मतलब यहाँ पे अगर आप एक plane लेते हो, ठीक है, और फिर इसे अगर आप 180 degree rotate को, you'll be getting ये ऊपर का नीचे आ जाएगा, नीचे का ऊपर, और you'll be getting the same structure. ठीक है, तो फिर you'll be getting the C2 axis. I'm sorry. So यहाँ पे, not this one, यहाँ पे अगर आप एक लेते हो C2 axis,
ठीक है. सो दिस इज योर सी टू एक्सिस. ठीक है. सो अगर आप यहाँ पे करते हो तो ऊपर का नीचे आएंगे, नीचे ऊपर, और ये दोनों इंटरचेंज कर ये यहीं पे रह जाएंगे. सो आपके पास मिल गया एक सी टू एक्सिस, एक सी टू एक्सिस होगा तो यू विल गेटिंग थ्री सी टू एक्सिस, है ना. देन मैं सिग्मा वी के साथ थोड़ा कन्फ्यूज हो गई थी, आई एम सॉरी. सो दिस इफ यू कंसिडर प्लेन कंटेनिंग लिगैंड 4, 5 and 2, इसे कंटेन करके अगर एक प्लेन होता है देन इट एक्चुअली बाइसेक्ट्स इनटू 2 इक्वल हाफ. सो यू कैन से दैट यू हैव अ सिग्मा वी प्लेन. अगर एक भी सिग्मा वी प्लेन आपको दिख जाएंगे विल बी 3 सिग्मा वी प्लेन. एंड ऑब्वियसली ये जो प्लेन है विच इज परपेंडिकुलर टू प्रिंसिपल एक्सिस दैट इज योर सिग्मा एच प्लेन, इट इज ऑल्सो प्रेजेंट. एक से ज्यादा अगर आपका सी टू एक्सिस होता है तो इसका नाम हो जाएंगे डी. द प्रिंसिपल एक्सिस इज C3, इसके नाम H. With this you have the H. So it is the D3H point group. Clear? So ये आपको समझ में आ गया. So I hope this is clear to all of you. ठीक है. सो मैं थोड़े थोड़े करके ही क्वेश्चंस कर रही हूँ सो दैट हम बहुत अच्छे से धीरे से एक्सप्लेन कर सके और स्टूडेंट्स को बहुत फ़ायदा हो सके. नॉट ओनली जो एग्जाम में आपने कर लिया है उसका आंसर की जान के क्या होगा, यू कांट मेक एनी चेंज. व्हाट यू कैन चेंज दैट यू कैन चेंज द एग्जाम्स विच योर कमिंग अपकमिंग एग्जाम, उसमें आप बेटर कर सकते हो इफ़ यू नीड टू डू दैट. सो दैट इज इम्पॉर्टेंट टू अस. ठीक है. सो द बॉन्डर ऑफ ए जी टू प्लस, देखो ए जी उन्होंने कहा सोल्यूशन ए जी 2 का 2 प्लस है, दोनों का 2 प्लस है, एक का क्या होगा Ag प्लस होगा. सो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ मर्करी इज ठीक है. सो Ag प्लस क्या हो जाएंगे, सो अब क्या होगा, अब कुछ नहीं है, वेरी वेरी इजी. डी ऑर्बिटल तो फील्ड है तो इसमें बॉन्ड फॉर्मेशन होने का कोई चांस ही नहीं है. जो नहीं है वो है एस ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन्स है. ठीक है. दिस विल रिजल्ट इन द फॉर्मेशन ऑफ 1 सिग्मा बॉन्ड एंड 1 सिग्मा बॉन्डिंग एंड सिग्मा एंटी बॉन्डिंग. इट विल रिजल्ट इन फॉर्मेशन ऑफ सिग्मा बॉन्डिंग एंड सिग्मा एंटी बॉन्डिंग. यहाँ पे 2 इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे, देयरफॉर द बॉन्ड ऑर्डर क्या हो जाएंगे, which is equal to number of electrons from bonding minus antibonding divided by 2. This is 2 minus 0 by 2, which is equal to 1. When the bond order is 1, therefore, you say what kind of bond formation is taking place? That it is sigma bond formation. It is resulting in the formation of sigma bond. ठीक है. एंड द बॉन्ड ऑर्डर इज दिस, और यहाँ पे क्या ओवरलैप हो रहा है, एसएस ओवरलैपिंग. वेरी इजी. आपको अगर कभी भी इनऑर्गेनिक में कुछ समझ में नहीं आता है तो आप तुरंत उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख दो, आप खुद से उसे सॉल्व कर पाओगे. सो दिस इज हियर आई एंड द वीडियो. सो दिस इज सॉरी क्वेश्चन नंबर 4. दिस इज हियर आई एंड द वीडियो. आई होप यू लाइक इट. इफ यू लाइक योर वीडियो डू प्रेस द लाइक बटन. थैंक यू फॉर वॉचिंग अवर वीडियो.